थोड़ा फास्ट लेफ्ट थोड़ा आप बीच में आ जाइए, आप थोड़ा बीच में आ जाइए और ये पीछे से आ जाइए, आप सब पीछे से मुजफ्फर भाई हटा दो सब पीछे से, और एकदम सन्नाटा खुद रखिएगा। أعوذ بالله من الشيطان اللين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم پہلے تو آپ حضرات کا شکریہ ادا کرتے ہیں آپ لوگ آواز نہیں آ رہی ہے ذرا تیز بولے گا ارے سنو بھیا یہ جنٹی والا ذرا سینٹر میں کر دیجیے بھیا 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 ادھر اوپر نہ اوپر نہ ارے ارے بس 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 ٹھیک ہے یار ناراض نہیں ہو رہا ایک میرا بول لے مولانا بول بسم اللہ الرحمن الرحیم پہلے تو میں آپ تمام حضرات کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ تمام حضرات یہاں پر ہمارے میڈیا پرسن جو ہیں یہاں کے اوپر آئے تشریف لائے اور ان کو انتظار کی زحمت بھی برداشت کرنا پڑی کیونکہ بات چیت کا سلسلہ جاری تھا اور جاری ابھی ہے۔ مسئلہ یہ پیدا ہوا ہے کہ جو ہمارا محرم آپ کو معلوم ہی ہے کہ یہاں لکھنؤ کو جو ہے تو ماڈرن محرم ہے اور یہی کی بنیاد کے وہ پوری دنیا میں محرم ہوتا ہے۔ یہاں پر تو محرم کا جو مرکز ہے اور عزاداری و تعزیہ داری کا جو سینٹر ہے وہ لکھنؤ مانا جاتا ہے اور یہیں سے پوری دنیا میں عزاداری پھیلی ہے۔ ایران عراق کو چھوڑ کر اس کے جو اور دوسرے جو ملک ہیں وہ یہیں سے عزاداری پھیلی ہے۔ تو یہاں پر اس کی بے انتہا امپورٹنس ہے یہاں کی عزاداری کی، اور یہ امام باڑہ فرما جہاں پر ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں تو اس کی عزاداری تو پوری دنیا میں مشہور ہے۔ یہاں کی خاص طور پر مسجد شام غریبہ جو یہاں کی ہے وہ یہاں شروع ہوئی تھی پہلی مرتبہ، اب ساری دنیا میں اسی نام سے مسجد شام غریبہ ہوتی ہے جو سب سے پہلے یہاں پر ہوئی۔ بہت بڑے بڑے علماء یہاں پر دفن ہیں، جناب سید رضا علی فرما بہت بڑے عالم مجتہد، اس طرح سے پیر حامد حسین صاحب جو آپ کے جد امجد تھے، آپ کے دادا تھے، وہ بھی یہاں پر دفن ہیں، اس کے علاوہ بہت بڑے بڑے عالم یہاں پر دفن ہیں۔ تو اس امام باڑہ کی ایک بھی مرکزی حیثیت ہے، سینٹرل پلیس ہے یہ پوری دنیا میں سمجھ لیجیے آپ۔ اور یہاں عزاداری جو ہے ہمیشہ ہوتی آئی ہے، تو اب کی مہاماری کی وجہ سے جو پابندیاں لگائی گئی ہیں اس میں یہ ہے کہ جلوس کی پابندی لگا دی گئی کہ جلوس نہیں اٹھیں گے، تو ہم نے جلوس کے سلسلے میں مطالبہ ہمارا ہے لیکن پھر بھی ہم نے اس پر اصرار نہیں کیا، اور اس کے علاوہ جو شاہی زری تھی اس کو بھی انہوں نے اٹھنے سے منع کر دیا۔ چلیے ٹھیک ہے، وہ بھی صحیح ہے۔ ہم نے ڈیمانڈ یہ رکھی تھی کہ سوشل ڈسٹینسنگ کے لحاظ سے ہمیں یہاں مسجد کی اجازت دی جائے، اور اتنا بڑا امام باڑہ آپ دیکھ رہے ہیں یہاں کے اوپر، یہاں کے اوپر اگر یہاں پر 1000 آدمی بھی بیٹھ جائیں گے سوشل ڈسٹینسنگ سے تو اس کے لیے یہاں گنجائش موجود ہے یہاں کے اوپر، اور 2-2 میٹر کے فاصلے سے۔ اور اس کے بعد پھر ہم سے جب وہاں بات چیت ہوئی تو کہیں گے ہم 20 کی پرمیشن دیں گے، 20 کی بات ہوئی، چلیے ہم نے کہا چلیے 20 ہی صحیح ہوئی۔ تو اس کے بعد آخر میں جو آرڈر آیا تو کل 5 کا آرڈر آیا۔ اتنا بڑا امام باڑہ دیکھیے اور سوشل ڈسٹینسنگ کے ساتھ صرف 5 لوگوں کو انہیں اجازت دی، اس طرح سے وہاں پر شہکاری میں 5 آدمی ہو، افضل محل میں 5 آدمی، اور کون سی آغا باقر اتنا بڑا بھی دیکھ رہے ہیں آپ، کتنا بڑا امام باڑہ ہے، اس میں 5 آدمی، دیانت اللہ وہ جو صادق خان مقبرہ، اتنا بڑا میدان اس میں جس میں 20-25-30 ہزار آدمی آ سکتے ہیں، اس میں 5 آدمی۔ تو اس پر یہ تو بالکل ایک مذاق والی بات ہو گئی بھائی کہ اتنے بڑے بڑے امام باڑہ میں 5 آدمی بیٹھے ہوئے مجلس کر رہے ہیں، تو اس پر راستہ کافی روش ہے۔ اس کے علاوہ یہاں کے علاوہ کہیں اجازت نہیں دی گئی، جبکہ ہر ہمارا امام باڑہ جو ہے وہ اس پہ تیار ہے سب کے COVID-19 کے جو بھی اس پہ رولس اور نارتھوں کے تحت ہم مجلس کریں گے، وہاں وہ پورا سینیٹائزنگ کا انتظام رہے گا، اسی طرح سے پورا ماسک کا انتظام رہے گا، سب چیز کا انتظام رہے گا، کوئی اس پہ شکایت کا موقع نہیں ہے۔ اس کے بعد بھی ہمیں اجازت کہیں بھی مجلس کرنے کی نہیں مل رہی ہے۔ سب سے بڑی ہمارے ساتھ جو زیادتی ہو رہی ہے اور اس سے بڑی زیادتی یہ ہو رہی ہے کہ گھر کے اندر تعزیہ رکھنے کی اجازت نہیں ملی گی۔ ہم نے کہا چھوٹی دریاں جو ہوتی ہیں، چھوٹے تعزیے ہوتے ہیں، وہ لا کر رکھ دیے جائیں گھر کے اندر تاکہ وہاں گھر کی عورتیں ماتم کر لیں، کیونکہ 1 سال تک اگر تعزیہ نہ رکھا جائے تو عورتوں میں بہت بدشگونی اس کی مانا جاتا ہے، اور وہ تعزیے کے سامنے ہی اپنی چوڑیاں توڑتی، کوئی عورت اپنی چوڑی اس کی ٹوٹ جائے جو شوہردار عورت ہو اس کا
तो वो बहुत ज़्यादा बदशुगरी समझती है। लेकिन यहाँ मुहर्रम की पहली तारीख ताजिए के सामने जो औरतें हैं वहाँ पर चूड़ियाँ तोड़ कर अब तक वो ख़त्म करती हैं, तो वो एक मन्नत जो थी वो नहीं हो पा रही है किसी तरह से। इसके अलावा पूरे यूपी में एक हड़कंप मचा हुआ है, हंगामा मचा हुआ है। और हम ये कहते हैं छोटे तादिये जो घरों में हैं वो उस पर जाते हैं, उठाने की अभी हम बात नहीं कर रहे, कहते साहब उठेंगे कैसे, अरे उठाने की बात अभी कर ही नहीं रहे, उसके बाद में देखा जाएगा, लेकिन अभी तो रखने की इजाज़त दी जाए। अच्छा, रखने के सिलसिले में ये होता है कि घर में तो बनते नहीं तादिये, जैसे मूर्तियाँ जो आप घरों में रखी जाती हैं तो घरवाला थोड़ी बनाता है मूर्ति, हो बल्कि वो बाजार से लेकर आता है, दुकान से लेकर आता है, तभी वो रखते हैं। इसी तरह ताजिए के भी लोग बनाने वाले होते हैं तो वहाँ से लेकर लोग रखते हैं, तो सारी दुकानें बंद कर दी उन्होंने, सारे ताजिए उठा कर ले गए अपने ट्रक में भर के। तो ये बहुत बड़ा एक अत्याचार है जो हम पर किया जा रहा है। और अभी यहाँ पर बदायूं से हमारा पास आया है व्हाट्सअप कि वहाँ किसी ने घर में ताजिया रखा था, तो पुलिस ने उनकी एफ आई आर करके कहा कि आपने बहुत बड़ा अपराध किया है, आपके खिलाफ दंडात्मक कार्रवाई हुई। यानी घर के अंदर ताजिया रखना उन्होंने अपराध बताया है। सर, परमिशन के लिए आप लोगों ने किस किस को अप्रोच किया? सबको, कोई छूटा नहीं, इसको अप्रोच नहीं किया हो। राजनाथ साहब से भी हमारी बात रही, और जो अल्पसंख्यक मंत्री सेंटर के मुख्तार अब्बास साहब उनसे बात हुई। उसके अलावा हमने लेटर भेजा है वहाँ, मोदी साहब को भी लेटर भेजा है और जो होम मिनिस्टर उनको भी लेटर भेजा है। और यहाँ योगी जी से तो दो मरतबा मुलाकात हुई डायरेक्ट, वो हमने उनसे यही कहा कि भाई सारे नाट जो आप बताएं, जो कानून आप बताएंगे उसके हम पाबंदी करेंगे, हल्का सा भी उसकी खिलाफ वर्जी यहाँ पर नहीं होगी, लेकिन हमें इजाज़त दी जाए, मजलिस की जाए, हमें इजाज़त दी जाए कि हमें घरों में उनका साहब फिर मूर्तियाँ, तो हम देखा कि मूर्तियों को भी आप दीदी के घर में रखेगा, हम उसको बिल्कुल किसी को इतराज़ नहीं होना चाहिए। घर के अंदर हर एक को पूजा करने का हक हासिल है, और हर एक को मस्जिद मातम करने का हक हासिल है, हर एक को अपने तरीके का व्यापार करने का हक हासिल है। तो आप बिल्कुल उनको दें घर में, हमारे हिंदू भाइयों को आप घर में मूर्ति रखने की इजाज़त दें। और आप याद है हमारे पास वीडियो मौजूद है कि सब जगह रखी जा रही हैं, हमारे पास वीडियो आ गए हैं कि सब जगह रखी जा रही हैं, और चाहे इजाज़त से रख रहे हो चाहे बेइजाज़त रख रहे हो ये हम नहीं जानते, लेकिन रखी जा रही हैं। लेकिन हमारे साथ सख्ती की जा रही है, हम अपराध बताया जा रहा है ताजिया रखने घर में। न पिंडदाद हमारे क्या होगा, न सड़क होगी, न गली होगी, बल्कि हमारा अपना घर होगा, वहाँ लेडीज़ होगी और उसी सोशल डिस्टेंसिंग के लिहाज से वो मातम करेंगी, वहाँ के ऊपर मजलिस होगी। वो हमको इजाज़त अभी तक नहीं दी जा रही है, और 5 आदमी की इजाज़त इतने बड़े हमारे मिली है, जबकि दिल्ली में 1,000 आदमियों की इजाज़त शाह मर्दा में मिली, दरगाह शाह मर्दा में दिल्ली में 1,000 की इजाज़त मिली है। इसी तरह और बहुत से मकाम हैं वहाँ के ऊपर भी मस्जिद की इजाज़त है कि सोशल डिस्टेंसिंग। लद्दाख की हमारे तस्वीर आ रही, कारगिल की तस्वीर आ रही, क्या हिंदुस्तान से अलग है वो? वहाँ इमामबाड़े के अंदर 2-2 मीटर के फासले पर लोग बैठे हुए, तकरीबन 100 आदमी बैठे हुए, यानी जितना बड़ा इमामबाड़ा है उसी के लिहाज से 100 आदमी। तो खाली क्या सारा कानून जो यही ओल्ड लखनऊ के लिए बना हुआ है क्या? पूरा कोविड के जितने कानून तो यहीं के लिए बने हुए हैं कि वो होगा ओल्ड लखनऊ में सारे कानून लगाए जाएंगे, बाकी कहीं कोई नहीं कानून लगेगा। तो हमें यही हुकूमत से शिकायत है कि आप जो है वो हमें कोविड के जो कानून है उससे भी नीचे आप ढकेल रहे हैं हमें, बिल्कुल वो सख्ती कर रहे हैं कि जो सख्ती नहीं होना चाहिए। सर, मुख्तार अब्बास नकवी जो कि मुसलमानों की क़यादत करते हैं, ऐसे माहौल में जब वो खुद इस कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं, और क्योंकि मुहर्रम जो है बहुत ही अदब व एहतराम और जो है गम का महीना है, इसमें उनकी क्या पहल रही है आपकी? नहीं, पहल तो सभी ने महाराज सब ने बात हमारी सुनी, लेकिन सब ने डाल दिया योगी जी पर कि भाई यूपी का मामला है, योगी जी देखेंगे, वो फैसला करेंगे। और योगी जी जो है वो पूछते हैं अफसरान से, और अफसरान पता नहीं क्या उनको मशवरा देते हैं, ये कुछ पता नहीं हमें, लेकिन ये केस बहरहाल आगे की क्या नीति है, आगे क्या अभी देखिए, क्योंकि हर जगह से हमारे पास शिकायतें आ रही हैं, लिहाजा अभी हमारा यहाँ पर धरना शुरू होगा, यहाँ इसी मुफराम आप के अंदर हम धरना देंगे, इंडिफिनिट यहाँ पर धरना होगा। और पूरे यूपी में जो है शिया यूपी सरकार ने लगाई है एक पर्टिकुलर कास्ट को लेकर लगाई है धारा 144, खास तौर पर पुराने लखनऊ के लोगों का जो ये पर्व है बहुत बड़ा, मुहर्रम का पूरे हिंदुस्तान में मनाया जाता है, लेकिन योगी सरकार की जो दमनकारी नीतियां है जिस तरह से वो थोपना चाहती है लोगों को, आपको क्या लगता है इसी सरकार के कसीने पड़ने लगे हैं? नहीं, 144 जो है यहाँ लगी हुई है, लेकिन 144 में 5 आदमी मना है, तो हमें हम कह रहे हैं हमें 4 आदमी में सारी इजाजत दे दी जाए,
हमारे तालियां जो चला गए। अभी यहाँ सर जो आपने आंदोलन की रूपरेखा बताया आपको, आप जानते हैं कि होटल में 50 आदमियों को एक साथ खाने की इजाजत है, होटल में खाना थूट सकते हैं 50 आदमी, लेकिन मजलिस में 50 आदमी शरीक नहीं हो सकते। ये कौन सा इंसाफ है जनाब? एक मैसेज चल रहा है सोशल मीडिया पे, कल 3 बजे रात में हुसैनाबाद की जरी निकाली गई है, तो इस पे आप क्या कहना चाह रहे हैं? उसकी इतला में नहीं की, तो सरकारी तौर पर वो बना है। मतलब क्या कुछ मांगे थी जो अभी तक आपने उनसे देखिए, हमारी मांग ये कि हमें सोशल डिस्टेंसिंग के लिहाज से मजलिसें करने की इजाजत, जब कोई रोक मजलिसों पर ना हो, सोशल डिस्टेंसिंग हो, पूरे नॉर्थ हो, वहाँ पर सैनिटाइजिंग का इंतजाम हो, बरसात का इंतजाम हो, उसके लिहाज से हमें मजलिसों की इजाजत दी जाए। धरना इंडिफिनिट जब तक के, और क्या पूरे यूपी में जो लोग हैं वो तैयार हैं धरना देने के ऊपर, हमें कम से कम 2 दिन जो है वो धरना यहाँ पर रहेगा, उसके बगैर हल नहीं हुए तो हम फिर उसके बाद दूसरा कोई कदम ऐलान करें। बस अभी शुरू, आप सब साथ हैं हमारे धरने में, आप लोग सब साथ हैं हमारे। लखनऊ में इसके अलावा भी कहीं पे धरनाओं का बहुत साथ, और उसके बाद 20 आदमियों की बात हुई थी, उन्हीं में 4-5 आदमियों की, तो ज्यादा हमारा कहना ये है कि जो नॉर्थ है उसके तहत तो इजाजत दी जाए हमें। अभी वही वो जो होम सेक्रेटरी अमनीश अवस्थी साहब, उससे मुसलसल बात रही हमारी, और यहाँ के कमिश्नर साहब, उनसे मुसलसल बात रही हमारी। ये अब मेन जो है वो अमनीश अवस्थी जी हैं, क्योंकि होम सेक्रेटरी पूरे यूपी के, तो उन्होंने नहीं, उन्होंने इनकार किया इजाजत देने से, उन्होंने कहा कि नहीं, हम काजियों की घर पर रखने की इजाजत नहीं दे सकते, साफ उन्होंने कह दिया। मौलाना साहब यहाँ के अलावा और कहाँ कहाँ पर धरना प्रदर्शन किया? अब हमारे पास तो सैकड़ों हज़ारों फोन आए, हज़ारों हज़ार फोन आ चुके हैं, लिहाजा हर एक तैयार है वहाँ, पूरे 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 यूपी में तैयार, जो कि गांव गांव देहात देहात उठते हैं, हम सब जगह कहाँ बता सकते हैं आप, यहाँ पे 71 जिले हैं, हर जिले में धरना होगा, पूरे प्रदेश व्यापी। नहीं, धारा 44 नहीं, हमारे इमाम बाड़ों के अंदर होगा, जैसे यहाँ धरना हो रहा है अंदर, धारा 44 यहाँ तो नहीं लगी है, यहाँ कहाँ लगी है? यहाँ की धारा 44 होती तो आप लोग कैसे जमा हो जाते हैं? तो यहाँ वो हमें मजहबी जो हमारे मकाम हैं वहाँ पर उस पर नहीं होगा, सड़क पर नहीं होगा धरना, और इस तरह नहीं होगा, बल्कि आराम बाड़ों के अंदर सब बैठेंगे, यहाँ पर सोशल डिस्टेंसिंग के लिहाज से लोग बैठेंगे। नहीं, हम नहीं बता सकते क्योंकि इतने फोन आए, कोई समझ में है भी नहीं कि कहाँ कहाँ से फोन आए, मैं ये समझिए पूरे ऑल यूपी अभी कोई नहीं है, लेकिन अगर ज्यादा जारी रखी तो हो सकता है कि कोई प्रोग्राम हमारा हमारा जो उलमा फैसला करेंगे उसी के ऊपर अमल किया जाएगा। जनाब एक सवाल ये है कि तमाम मजलिसें हो रही हैं, हर जैसे इमाम बाड़ों की ज्यादा थी, मगर जो नवाबीन के बड़े इमाम बड़े छोटे इमाम मजलिस नहीं होने दे रहे हैं, जो ट्रस्ट के अंदर में मजलिस नहीं होने दे रहे हैं, साहब के अंडर में आ रहा है, वही मजलिस नहीं हो रही है, वहाँ मजलिस की ज्यादा थी, बड़े मजलिस हो रही है, 5 आदमियों से भी नहीं हो रही है, वहाँ 5 आदमियों की भी इजाजत नहीं नहीं दी, बड़े इमाम बड़े छोटे इमाम बड़े जो सबसे बड़े यहाँ से नवाबीन ने शुरुआत करी। वहाँ का दिल्ली हाईकोर्ट का फैसला है कि शाह बड्डा के सिलसिले में अभी उसका आ जाएगा, अपलोड हो जाएगा वो, तो आप तक तो पहुंचा दिया जाएगा, कि उसमें फैसला है कि जाके डीएम साहब जाकर नापे इमामबाड़ा जो है वो कितना बड़ा है, और उसमें 2 मीटर के लिहाज से कितने लोग आ सकते हैं, वो सबको इजाजत दी जाए। सर आपको नहीं लगता है कि योगी सरकार जो है मुसलमानों के हितों को लेकर कुछ ज़्यादा ही रूट है? नहीं नहीं, हम मुसलमानों हिंदू का मसला यहाँ पर नहीं है, तो हम तो चाहते हैं कि हमारे जो हिंदू भाई उनको भी उनको पूती रखने की उनको भी घर में इजाज़त दी जाए, घर में इजाज़त दी है, और घर में उनके जहाँ नहीं है वो स्थापित करते हैं, घर के अंदर उनको इजाज़त मिले बिल्कुल, और हमें भी घर के अंदर है। अब 22 हम नहीं जानते, नहीं जानते हम, यहाँ पर मुहर्रम की बात हो रही, 22 की बात नहीं हो रही, इलेक्शन की बात नहीं, इलेक्शन का मुहर्रम की बात, हमें अपना राइट हमको मिलना चाहिए, लिहाजा यहाँ 22 ना इलेक्शन है ना उसके बाद। ये धरना तो तमाम उलमा रहेंगे, सब रहेंगे, सब बैठे और सब अपने जो सोशल डिस्टेंसिंग के साथ जितने लोग भी आ जाएंगे बैठे। हाँ, धरना शुरू हो गया, अगर 2 दिन में सरकार कोई फैसला नहीं लेती है फिर क्या होगा? अब हम उसके आपस में मिलकर उसके बाद उसके फैसला करेंगे, अभी हम उसको
नहीं बता रहे, लेकिन अगर दो दिन फैसला नहीं हुआ तो उसके बाद कोई और हम कदम उठाएंगे तो चलेंगे। अभी हम उसका ऐलान नहीं कर रहे हैं। वापस धन्यवाद, बहुत बहुत आप लोगों का शुक्रिया, बहुत बहुत आप लोगों का शुक्रिया। हमारी बात जो है आप लोगों तक पहुँचाए, हम चाहते हैं हमारे साथ जो नाइंसाफी हो रही है। भैया आराम से, भैया आराम।